अस्सलाम वालेकुम। आपने मुख्तलिफ यूट्यूब और मुख्तलिफ चैनल्स पे देखा होगा एलईडी ठीक करने का तरीका, लाइटें ठीक करने का तरीका। उसमें क्या करते हैं, जो एलईडी ख़राब है ना, उसको काबिया उठा के ना शॉर्ट कर देते हैं आप इसमें। ये देखें, ये भी शॉर्ट है, ये भी, ये 5 शॉर्ट है, लेकिन ये फिर भी नहीं चली। ये पहले नंबर तो ये एलईडी ठीक करने का तरीका है ही नहीं। दूसरे नंबर पे ऐसे एलईडी ठीक होती भी नहीं है। अगर ऐसे एलईडी लाइटें ठीक हो ना, आप इसमें शॉर्ट करने से अगर ये चल भी जाए तो 2-4 दिन ही चलती है, क्योंकि इसका डायाग्राम सारा डिस्टर्ब हो जाता है। अगर ऐसे चल जाए ना, तो मेरे पास ये इतनी लाइटें सही होने के लिए कभी ना आती। ये सारी लाइटें मेरे पास सही होने के लिए आई हैं, ये कभी भी ना आती अगर ऐसे एलईडी ठीक होती तो। अब हम देखते हैं कि इनमें क्या है, तब हम इनको खोलेंगे। अच्छा, अब हमने इनके शीशे खोल लिए हैं और ऊपर से सारे रिफ्लेक्टर उतार देंगे। लो जी, ये चिप्पे हैं जी सारी आपके सामने जो उतारी हैं। इन सब की एलईडी को शॉर्ट किया हुआ है, नज़र आ रही है आपको। ये सब को काबिये की मदद से शॉर्ट करके चलाने की कोशिश की गई है। ये भी 1 2 3 जगह से ये भी शॉर्ट है। 1 2, हर तकरीबन हर चिप ही शॉर्ट करके चलाने की कोशिश की गई है। यह भी 2-3 जगह से शॉर्ट की हुई है। भजन ऐसे नहीं चिप्पें चलती। यह कि मुझे एक ठीक लग रही थी कुछ लाइट, इसको हमने चला के देखा है आपके सामने। तो ये ना तकरीबन सिर्फ 10 वाट करंट ले रही है। इसकी भी हम चिप चेंज कर देंगे। लेकिन जी, ये सब हमने चिपें उतार ली हैं। ये अब हमारी अपनी चिप आ गई है। एसएमडी बहुत क्वालिटी की है, 9 वोल्ट के ऊपर एलईडी लगी हुई है और 150 पर बीट जो है ना इसकी लुमेंस है। अब देखें, ये चिप इसके ऊपर लगी थी, नीचे कोई पेस्ट नहीं लगी हुई, कुछ नहीं लगा हुआ, वैसे ही चिप रख के ऊपर और पेच लगाए हुए थे। तो हमने तो ऐसे नहीं लगानी ना। अब ये देखें, ये कितनी बड़ी चिप है, हमारी इसके मुकाबले में छोटी है, लेकिन उसके ऊपर 40 दाने लगे हुए हैं बड़ी चिप के ऊपर, और हमारी चिप के ऊपर 70 दाने हैं, और वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के। ये 70 दाने बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं, लेकिन उसके ऊपर अब पूरे नहीं आएंगे, क्योंकि उसका रिफ्लेक्टर कोई किसी और साइज़ का है। उसके हर एक सुराख में से, अब देखें ना, ये रिफ्लेक्टर है, इसके हर एक सुराख में से एक एलईडी नज़र आती है, लेकिन अब हमारे पास तो नहीं इसके साइज़ का रिफ्लेक्टर, और हम कहाँ से पाकिस्तान में कहाँ से ढूंढ के लाएं। इससे बेहतर यह है कि हम अपनी एलईडी लगाते हैं। अब अपनी एलईडी हम इसको कैसे लगाएंगे, उसके लिए हम वर्नियर क्लिपर से इसका साइज़ लेंगे। ठीक है, साइज़ ले लिया। अब हम इसकी चौड़ाई का साइज़ लेंगे। चौड़ाई का साइज़ ले लिया। अब हम इसको निशान लगाएंगे और देखेंगे कि इसकी कितनी कटिंग होगी दोनों साइडों से, चौड़ाई में कितनी कटिंग होगी, लंबाई में कितनी कटिंग होगी। बड़े ध्यान से इसको निशान लगाने हैं और मार्किंग करनी है हमने। काम सफाई से किया हुआ ही अच्छा लगता है। अगर काम गंदे तरीके से किया हो तो कोई अच्छा नहीं लगता, पता लगता है कि किसी अनाड़ी कारीगर का काम है। यह देखें, अब हमने पेपर कटर ले लिया है, इसकी मदद से अब हम निशान लगाएंगे, और निशान लगाकर फिर इसके साथ हम कटिंग करेंगे। ले जी, दोबारा इसको चेक कर लेते हैं कहीं किसी किस्म का कोई फ़र्क ना आए। चारों कोनों पे पहले हमने डार्ट लगा लेनी है। ठीक है,
इसके नाप के मुताबिक किसी किस्म की हमने फ़र्क नहीं आने देना इसमें। लें जी, अब हम चिप या किसी भी सीधी चीज़ की मदद से अब मार्कर से लाइनें सीधी कर लेंगे ताकि हमें पता हो कि हमने कटर कहाँ पे लगाना है इसको, और वहीं पे हम सीधी कटाई करें। अगर आपने काम सीखना है तो आप हमारी हर वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें। आप प्रोफेशनल तरीके से लाइटें ठीक करनी और बनानी सीख पाएंगे। अल्लाह ताला आपको रोज़ी दे। ये एक अच्छा काम है, ये गंदा काम नहीं है, साफ़ सुथरा काम है और इसके अंदर रोज़ी भी अच्छी है, बेहतर रोज़ी है, आपका गुजारा अच्छा चल सकता है। आप इस काम को पार्ट टाइम भी कर सकते हैं। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, ये अब हम इसको कटाई कर रहे हैं। आप किसी भी मार्केट में चले जाएं, लाइटों की मार्केट में चले जाएं, आपको एलईडी फ्लड लाइट प्रोफेशनल तरीके से ठीक करने वाला कोई भी नहीं नज़र आएगा। शायद कोई एक आध नज़र आ जाए, मुश्किल है, वो भी मुश्किल है, क्योंकि उनका वो काम ही नहीं है। उनका काम है लाइटें बेचना, तो वो अपना काम बखूबी जानते हैं कि कैसे लाइटें बेचनी है। ठीक करने के बारे में वो दोस्त नहीं जानते। ये हम रिफ्लेक्टर को अच्छे तरीके से कटाई कर रहे हैं चारों तरफ से। अच्छा, अब हम इसको निकाल भी नहीं सकते। बाजू का इस रिफ्लेक्टर को निकाल कर फेंक देते हैं और 50-55 रुपए वाली जो है ना एलईडी चिप वो लगा देते हैं। तो कितना बुरा लगता है। और बुरा ना भी लगे तो उसकी रोशनी नहीं होती, उसकी क्वालिटी नहीं होती भाई, उस चिप की क्वालिटी ही नहीं होती। ये हमारा रिफ्लेक्टर कट के तैयार हो चुका है। लें जी, इसमें से हमारी एलईडी लाइटें ही नज़र आ रही हैं। ये रिफ्लेक्टर के पेच लगे हुए थे, इसको हम खोल लेंगे, थोड़े थोड़े ढीले कर लेंगे ताकि हमारा रिफ्लेक्टर इसमें अच्छी तरह पकड़ में आ जाए। कसने की तो इसको ज़्यादा ज़रूरत होती ही नहीं। यह देखें कैसा लग रहा है, सफाई से काम हुआ नज़र आ रहा है। यही क्वालिटी है। अच्छा, हमारी चिप का ना ये मुकम्मल सेट आता है, ये खाली चिप नहीं होती, इसके साथ इसका रिफ्लेक्टर होता है, फिर ऊपर वाला प्लास्टिक का कप होता है। ऊपर वाला प्लास्टिक का कप तो हम लगा नहीं सकते, फिर वो डबल शीशा हो जाएगा। ये हमने रिफ्लेक्टर रख दिया है। अगर इसको ना रखें तो रोशनी बहुत ज़्यादा फैलेगी, लेकिन इसको रखना ही बेहतर है। ये 90 डिग्री का इसका बीम एंगल होता है। ठीक है जी, हमारे सारे साइज सेट हो गए हैं, क्या क्या रखना है, कैसे रखना है, कटिंग हो गई है रिफ्लेक्टर की भी। और अब हमने इसको फिटिंग के मराहल में दाखिल हो रहे हैं। हम इसको सिलिकॉन लगाएंगे, पतली पतली, बिल्कुल पतली पतली लगाएंगे, क्योंकि हम इसके सामने कंपोनेंट पेस्ट नहीं लगा सकते, उसके साथ पेच लगाने पड़ते हैं। और जैसा इसके नीचे 3 डब्बा बॉडी है, 1 मिलीमीटर की इसके नीचे 3 डब्बा बॉडी है, होती वो सिल्वर एलुमिनियम है। 3 डब्बा का मकसद ये कि काफ़ी पतली है इसलिए। तो इसको हम बिल्कुल सिलिकॉन को पतला लगाएंगे ताकि ये अच्छी तरह चिप जो है ये हीट सिंक के साथ साथ बिल्कुल चिपक जाए, इसके अंदर खला ना हो, चिप के अंदर और हीट सिंक के अंदर खला ना हो। अगर इसके अंदर खला है, ज़्यादा है, सिलिकॉन आपने मोटी मोटी लगा दी है, तो आपने अपनी लाइट का बेड़ा गर्क कर लिया। जोर लगा के हमने इसको दबा के चिपकाना है ताकि चिप गर्म होते सार अपनी हीट को हीट सिंक के अंदर कन्वर्ट कर दे। ये हमारी चिप लग गई है, हम अब इसको रिफ्लेक्टर लगा के देखेंगे।
वीडियो को मुकम्मल देखना जो है ना आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती हैं जो मुझे काम करने के दौरान मुझे याद आती हैं और मैं उस वक्त बताता हूँ। क्योंकि मैं भी आपकी तरह के नॉर्मल इंसान हूँ, हल्के फुल्के ज़हन का मालिक। मैं इतना आइंस्टाइन तो है ही नहीं कि मैं आपको एक एक तरतीब से एक सारे मुकम्मल तरीके से आपको जो है बड़ी स्पीड से बताता चलो। इसलिए आपको जो जो चीज़ याद आती है वैसे ही मैं बताता हूँ। ये रिफ्लेक्टर हमारा आ गया ऊपर, नीचे हमारा रिफ्लेक्टर बिल्कुल अच्छे तरीके से रखा गया। अब हमें इसको जोड़ने की बारी आ गई है। इसको भी हमने सिलिकॉन की मदद से ही जोड़ना है। ये हमारा जी ड्राइवर है सूजन का, बहुत अच्छी क्वालिटी का, लेकिन हम इसको लगा नहीं सकते क्योंकि ये बॉडी छोटी है। छोटी बॉडी है, इसमें हमारा इतना बड़ा ड्राइवर कहाँ पे आएगा, आना ही नहीं है। ये बॉडी से बड़ा तो ड्राइवर है, तो हमें अब मजबूरन इसी बॉडी का, इसी लाइट का ड्राइवर लगाना पड़ेगा। लीजिए, हमने इसकी अब माइनस पकड़ लिया ड्राइवर की और उसको टांका लगा दिया। ये टांका सही नहीं लगानी है। इसकी वजह यह है कि हमने तार को भी नहीं सोल्ड किया था। हम अब इस तार को सोल्ड करेंगे। तार को सोल्ड करने का फ़ायदा ये होता है कि फ़ौरन फिर टांका पकड़ लेता है। तार के ऊपर हमने पेस्ट लगा के सोल्डिंग वायर लगा दी है। ओके, अब देखिएगा टांका कितना खूबसूरत लगता है। प्लस जो होती है रेड होती है और माइनस ब्लैक होती है। हमने लाल तार को प्लस पे लगा दिया और काली तार को माइनस पे लगा दिया। देखें जी, हमारे टांके लग गए। कैसे गोल मटोल और खूबसूरत मोती की तरह टांके लगे हैं। आप भी ऐसे ही लगाएं। ये हमारी एलईडी है, बहुत अच्छी क्वालिटी की। हाँ, अगर हम चाहें ना तो कस्टमर को क्या पता है, हम भी 50 रुपए की एलईडी लगा सकते हैं, लेकिन हम 1000 रुपये वाली लगा रहे हैं। कहाँ 50 रुपये वाली और कहाँ पे 1000 रुपये वाली, फ़र्क तो है ना, फ़र्क तो आएगा। हमने चला के देख लिया, ठीक है, कनेक्शन हमारे ठीक हुए हैं, अच्छे तरीके से हुए हैं। अब हम इनकी एसी तारों को इस मीटर में लगाएंगे और इस मीटर में लगा के हम आपको प्रॉपर तरीके से इसकी करंट भी चेक कराएंगे। लो जी, इसको पावर दिया, देखे कैसी ज़बरदस्त रोशनी है। प्योर वाइट पैंट्स होके इसका कलर टेम्परेचर है और मीटर तो आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। इसके लिए अब हम किसी डब्बा कोई या कोई गत्ता लेकर अब हम इसको डांपेंगे। देखें कैसी ज़बरदस्त रोशनी है। ये पहले से डबल रोशनी है, हमने रिपेयर की है। ये ले जी, हमने रखा है कोई एक फोम, पैकिंग फोम रखा है, लेकिन अब भी बात नहीं बनी। अब हम इसके ऊपर कोई डब्बा रखते हैं। अब आपको मीटर रीडिंग अच्छे तरीके से नज़र आएगी। यह जी मीटर रीडिंग है, 56-57 वाट है और पावर फैक्टर भी अच्छा है।
ठीक है। ये 50 से ऊपर वाट इसलिए आ रहे हैं 56, 57, 58, क्योंकि ये ड्राइवर 1500 मिली एम्पेयर का है। इसको हम बेसिकली 1200 1300 मिली एम्पेयर का ड्राइवर लगाते हैं, क्योंकि ये पहले वाला पुराना ड्राइवर है इस लाइट का अपना, तो इसलिए ये 1500 मिली एम्पेयर का है। हमारी चिप 70 वाट की है, इसलिए 56, 57 तक, ये 55, 56 तक चल रही है। ऐसे ही हमने इसको रिफ्लेक्टर लगा देना है। अब हमने इसको फिट करना है। ये बड़ी हल्की लाइटें होती हैं, हल्की कंपनी होती हैं, मुश्किल से साल ही निकालती हैं। कभी इनकी रोशनी कम हो गई हीट अप होने की वजह से, कभी कुछ हो गया। हम इनकी कंपनी तो आपको नहीं दिखाएंगे, क्योंकि हमारा मकसद किसी कंपनियों के साथ पंगे लेना तो नहीं है। तो बस आपको जो है ये बताना ही होता है। अब हम इसके बॉर्डरों पे सिलिकॉन लगाएंगे, ठीक है। सिलिकॉन लगाएंगे, इसके पॉइंट जो है ना, पॉइंटों पे भी सिलिकॉन लगाएंगे, ताकि हमारा रिफ्लेक्टर सिल्वर का होता है, और सिल्वर का रिफ्लेक्टर अटैच होने की वजह से आपस में शॉर्ट भी हो सकता है। रिफ्लेक्टर हमने बिल्कुल सीधा लगाना है, बॉडी के लिहाज से भी और चिप के लिहाज से भी। चारों कोने सीधे स्ट्रेट होने चाहिए बॉर्डर की जानिब। अब हम इसका सिलिकॉन जैन रखेंगे। सिलिकॉन जैन का बहुत फ़ायदा होता है, ये अंदर गर्द नहीं दाखिल होने देता, लाइट के अंदर पानी नहीं दाखिल होने देता। इसको हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से रखना होता है, और इसको सिलिकॉन जैन को बॉर्डर की लाइनों के अंदर हमने रखना होता है। इसके ऊपर सीट बनी होती है, ठीक है। बॉडी की सीट के अंदर हमने रिफ्लेक्टर को अच्छे तरीके से दबाना होता है। ये हमारा रिफ्लेक्टर लग गया। अच्छा, ये देखे जहाँ पे कंपनी का नाम है वहाँ पे मैंने टेप लगाई हुई है ब्लैक, क्योंकि हमारा मकसद कंपनियों को बदनाम करना नहीं है। आजकल मार्केट में न जाने कितनी कंपनियां ऐसी हल्की हल्की लाइटें बना रही हैं, 1800, 2000, 2200, 2500 तक सेल कर रही हैं। लेकिन हमारा मकसद कंपनियों को बदनाम करना नहीं है। ये किसी एक नाम की एक कंपनी नहीं है जी, चाइना बनाता है, पाकिस्तान में भी बन रही हैं। मैं भी अपना नाम यहाँ पे लगवा सकता हूँ। मैं भी 1000 लाइट खरीदूँ, 500 लाइट खरीदूँ, 1000, 2000, 5000 लाइट खरीदूँ, तो मैं भी अपनी कंपनी अपना नाम इसके ऊपर लगवा सकता हूँ। ये जी हमारी फाइनल तैयार हो गया। अब हम इसको, अच्छा, ये जो मैं आपको मीटर दिखा रहा हूँ ना, ये एलईडी टेस्टर है। इसका भी मैं आपको काम बताऊंगा कि कैसे इससे हमने एलईडीज को चेक करना होता है। ये इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको बताऊंगा।